सिर्फ एक भोजन ही नहीं है, भोजन के अतिरिक्त आलू को हम बहुत सारे औषधीय गुणों की वजह से भी प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैं आलू के बीच में हूँ, चारों तरफ आलू है। ये आलू का जो पौधा है, क्योंकि इसका कोई काम हमारे किसान भाई भी नहीं यूज़ करते हैं, बाकी लोगों को तो ये पौधा नहीं मिलता है, हमें तो इसके ये लगे हुए फल ही नसीब हो पाते हैं। अभी ये प्रारंभिक स्थिति में है, आप देख रहे हैं बहुत सुंदर आलू है, ये काफ़ी बड़े बड़े हो जाते हैं। इसके अतिरिक्त जिनको कितनी भी भयानक खांसी हो, खांसी के लिए आलू अत्यंत रामबाण है। यदि आप इन पत्तियों को उबाल करके उसको काढ़ा बना करके देते हैं, बहुत ही अचूक औषधि है। और आलू के पत्तियों का काढ़ा भी आप सूप की तरह से इसको पी सकते हैं, बहुत ही आपको अच्छा लगेगा, बहुत ही लाभकारी होता है। इसके अतिरिक्त जिनको बहुत ज़्यादा खुजली हो, एक्जिमा हो, वहाँ पर भी, हालांकि यूनानी मत के हिसाब से आलू को ही खुजलीकार माना गया है। यूनानी के जो लेखक हैं वो कहते हैं कि ये आलू खून को बिगाड़ता है, परंतु हमने देखा कि यदि आपको खुजली और एक्जिमा है, इन आलू के पत्तियों को पीस करके उसके रस को बार बार उसमें लगाते हैं, तो उसको लगाने से एक्जिमा और दाद में इससे लाभ होता है। तो आप खुजली और दाद में भी इस आलू के पत्तियों को आप पीस करके लगा सकते हैं। इसके अलावा जिनके मुंह में झाइयाँ हैं, कील मुहासे हैं, उनके लिए भी आलू को चंदन की तरह से घिस करके या पीस करके यदि लगाते हैं आप अपने चेहरे पर, तो इससे आप बढ़ा सकते हैं अपने चेहरे की सुंदरता। ये बहुत ही लाभकारी है। तो चेहरे की सुंदरता को बढ़ाना हो, अपनी खांसी को दूर करना हो, अपनी एलर्जिक प्रॉब्लम को ठीक करना हो, तो आप आलू का प्रयोग कर सकते हैं। और जिन लोगों को यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, आलू के पत्तियों को उबाल करके नमक डाल के आलू के पत्तों से सिकाई करने से यूरिक एसिड में लाभ होता है। हालांकि यूरिक एसिड बढ़े होने पर यदि आप सेवन करते हैं आलू का, तो यूरिक एसिड बढ़ जाता है। इसके अतिरिक्त यदि कभी जल जाए, मेरी माताएं बहनें किचन में काम कर रही होती हैं, उस समय कभी कभी जल जाता है हाथ वगैरह, उस समय पर आपको बहुत ज़रूरी है कि आप थोड़ा सा आलू को काट लें, काट करके उस जली हुई जगह पर आप लगा दीजिए। आपको दिखाई देगा कि तुरंत आपको जलन से मुक्ति मिल जाएगी। इस जली हुई जगह पर निशान नहीं पड़ेगा, बहुत ही लाभकारी है जलन के लिए। जली हुई जगह पर तुरंत आलू काट करके लगा देने से उससे ठंडक पहुंचेगी, जली हुई जगह पर निशान नहीं पड़ेगा। उसके लिए आप आलू का प्रयोग कर सकते हैं। और यदि किसी तरह से आपको बहुत ज़्यादा आर्थराइटिस है, बहुत ज़्यादा एसिडिटी है, इंडाइजेशन है, तो कृपया आप आलू के सेवन से आपको ज़रूर बचना चाहिए। बाकी सामान्य स्थिति में आप एक व्यंजन की तरह से आलू का उपयोग बिना तले हुए ज़रूर आप कर सकेंगे।